ये दुनिया का इकलौता मंदिर है जिसका झंडा हमेशा हवा की उल्टी दिशा में लहराता है। हैरानी की बात है कि पुरी मंदिर के शिखर के ऊपर से आज तक कोई पक्षी या हवाई जहाज नहीं उड़ा। यह एक कुदरती नो फ्लाई जोन है। इसके ऊपर लगा सुदर्शन चक्र आप पुरी में किसी भी दिशा से देखें, वो हमेशा आपकी तरफ ही घुमा हुआ दिखेगा। यह चमत्कार कैसे हुआ, कोई नहीं जानता। विज्ञान भी हैरान है कि धूप होने के बावजूद इस मंदिर की मुख्य गुंबद की परछाई कभी जमीन पर नहीं पड़ती। जय जगन्नाथ कमेंट में लिखें।